है क्रिस्टीना को में, बहुत गंदा हो चुका था बारिश का पानी। ये देखिए गाइस, पानी सब रुका हुआ है यहाँ। अभी इसको साफ़ कर लेते हैं। तो गाइस ये इसको हमने साफ़ कर लिया। बारिश, मोबाइल पूरा भीग चुका है मेरा इस वक्त बारिश में। और कबूतर देखिए जाल के पास जा चुका है क्योंकि बारिश तेज़ हो चुकी है, तो ये जाना चाह रहा है अंदर। और क्रिस्टीना हमारा बारिश में बहुत हैप्पी हो रहा है, बहुत खुश।